नमस्कार दोस्तों, मैं आपका मनु भारद्वाज जीडी फ्यूचर टेक्नोलॉजी में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसे कि मैं नित्य नए वीडियो लेकर आता रहता हूं, आज भी मैं एक वीडियो लेकर आया हूं जो रिलेटेड है V15 बाइक से। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने मुझसे पूछा था कि V15 बाइक चलने में कैसी है, क्या ये वाइब्रेशन करती है या नहीं करती है। तो मैं आपको वही बताना चाहूँगा कि इसमें कोई वाइब्रेशन नहीं है। अगर आप इसकी प्रॉपर सर्विसिंग करवा के रखेंगे तो आपको कोई वाइब्रेशन नहीं मिलेगी। और इस टाइम बहुत ही फ्लॉलेस काम कर रही है मेरी V15 बाइक। और आप देख भी सकते हैं, मैं साथ के साथ स्पीड भी आपको चेक करवा रहा हूँ स्पीडोमीटर में। इस टाइम आप मोदी नगर की सैर कर रहे हैं। यहाँ पर मैं मेरठ से आ रहा हूँ और मोदी नगर से पास हो रहा हूँ। और आप यहाँ पर यहाँ का व्यू भी देख पा रहे होंगे, नज़ारा भी देख पा रहे होंगे। दोस्तों, अभी रोड खाली नहीं है, इसलिए मैं आपको स्पीड के बारे में दिखा नहीं पा रहा हूँ। ये देखिएगा, 80 की स्पीड बहुत आराम से आ गई है बिना किसी दिक्कत के, और वाइब्रेशन नहीं कर रही है। अब 85 की स्पीड भी आने वाली है, देखिएगा 90 की स्पीड आ गई है। दोस्तों, बाइक बहुत बढ़िया है। ये फालतू की बात है कि बाइक में कोई कमी है, ये र्यूमर्स फैले हुए हैं। ये देखिएगा 90 की स्पीड पर मैं चल रहा हूँ और मस्त तरीके से बाइक रन कर रही है। दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का मेन मोटिव यही था कि मैं आप सभी लोगों को दिखा सकूं कि बाइक की जो स्पीड है, वाइब्रेशन है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बाइक की स्पीड कम नहीं है, वाइब्रेशन भी नहीं आ रहा है अभी। बहुत लोगों ने मुझसे ये क्वेश्चन पूछा था कि भाई वाइब्रेशन दे रही है नहीं दे रही है, तो मैं उनसे यही बताना चाहूँगा कि वाइब्रेशन कुछ भी नहीं आता है बाइक के अंदर। दोस्तों, वाइब्रेशन आ सकता है अगर आप फुल गियर लगाकर आप कम स्पीड में रन करवा रहे हैं तो वाइब्रेशन तो आएगा ही थोड़ा बहुत, या हाई स्पीड में ले जा रहे हैं कम गियर में, तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है बाइक के अंदर। है वो खाली इस बाइक के अंदर नहीं, सभी बाइक के अंदर ये प्रॉब्लम मिलती है आपको। देखिए दोस्तों, फ्लोलेस काम कर रही है यहाँ पर, कोई वाइब्रेशन मैं महसूस नहीं कर पा रहा हूँ। 70 की स्पीड है, मैं 80 की स्पीड खींचता हूँ, देखिएगा ये देखिएगा मस्त तरीके से रन कर रही है। और देखिए, हम इस कार को भी पिछाड़ सकते हैं, ये देखिएगा। दैट इज कॉल्ड द स्पीड ऑफ V15 बाइक, दैट इज द पावर ऑफ V15 बाइक। भाइयों, बहुत ही मस्त तरीके से रन कर रही है हमारी बाइक, कोई दिक्कत नहीं है। आप कॉन्फिडेंस से खरीद सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको स्पोर्ट्स बाइक की इच्छा है तो V15 बाइक मत लीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूँगा अपने सभी दोस्तों को, सब्सक्राइबर्स को, व्यूअर्स को, जिनकी बदौलत आज मेरा चैनल 5000 सब्सक्राइबर को क्रॉस कर गया है। ये सब आप लोगों के प्यार से ही पॉसिबल हो पाया है। और नियर फ्यूचर भी आप सभी लोगों का प्यार मिलता रहा तो मैं आशा करता हूं कि ये सब्सक्राइबर का आंकड़ा भी आगे क्रॉस कर जाएगा। दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का मेन मोटिव यही रहता है कि आप सभी लोगों को नॉलेज मिल सके और आप मेरे वीडियो के अंदर एंजॉय कर सके, एंटरटेन कर सके अपने आप को। कोई प्रेशर ना हो माइंड में जब भी आप वीडियो देखो। और आपको जब भी कोई प्रॉब्लम आए तो आप मुझसे बेझिझक पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं मेरी वीडियो में, और बिल्कुल मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। जब भी मुझको टाइम मिलेगा मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो निराश ना होइए उस टाइम अगर आपको मेरा रिप्लाई ना मिले, क्योंकि मैं रोज के कम से कम 300 रिप्लाई करता हूँ। जब भी मुझको टाइम मिलता है तो मैं हर एक सब्सक्राइबर की जो क्वेरीज होती हैं उसको पूरा करता हूँ। मज़ा आ रहा है, सुबह का ठंडा मौसम है और मैं अपने प्रॉपर राइडिंग गियर्स को पहन रखा है, जिसमें राइनेक्स टोर्नेडो प्रो है, प्रो बाइकर्स के ग्लव्स हैं, सुकोयो K11, H11 नी गार्ड और एल्बो गार्ड है। दोस्तों, जब भी आप मोटो व्लॉगिंग करें, ये ध्यान रखिएगा प्रोटेक्टिव गियर्स आपके पास जरूर हो, जिससे आप कोई भी विपरीत स्थिति में निकलने में सक्षम हो। और मैं इस टाइम अपनी बाइक V15 की सैर कर रहा हूं विद ऑल माय प्रोटेक्टिव गियर्स। मस्त बाइक चल रही है और आप देख भी सकते हैं कितने आराम से 80 की स्पीड आ जाती है, देखिएगा।
दोस्तों कभी भी र्यूमर्स पर ध्यान नहीं देना चाहिए, और जब भी आप कोई बाइक सेलेक्ट करने जाएं तो सबसे पहले उसकी टेस्ट राइड जरूर लें और किसी के कहने पे ना आए। टेस्ट राइड तो बनता है यार, जब भी आप कोई भी बाइक खरीदते हैं तो सबसे पहले आप शोरूम पे जाइए और उसकी एक बार टेस्ट राइड जरूर लीजिएगा, तभी आपको पता लगेगा बाइक की परफॉर्मेंस कैसी है। वरना ऐसे किसी से नहीं पता लग पाएगा। कोई भी कह सकता है कि बाइक में कमियां हैं, मजा नहीं आता, यार ऐसा नहीं है। मैं V15 बाइक का ऑनर हूँ, मेरे पास KTM Duke 390 भी है, मेरे पास Denali 600i भी है, और भी ऐसे कई सारी बाइक्स हैं जो मेरे पास हैं, और मैं उसका निरंतर मैं उनको चलाता हूँ, मजे लेता हूँ बाइक के। देखो दोस्तों, बाइक राइडिंग भी एक कला है और एक शौक होता है, और वो शौक हर किसी में नहीं होता है। दोस्तों इस टाइम हम मुरादनगर गंग नहर के पास आ चुके हैं, और मैं मोदी नगर से अप्रॉक्सीमेट 11 किलोमीटर की डिस्टेंस पर आ चुका हूँ। तो बाइक चलने में फैंटास्टिक है यार, बहुत बढ़िया फ्लॉलेस काम कर रही है। ट्विन स्पार्क प्लग भी यहाँ पर दे रखा है जो कंटिन्यूस कंबशन करता है और आपको पावर प्रदान करता है। बहुत ज्यादा ठंड हो रही है यहाँ पर। मिलिट्री के ट्रक जाते हुए सामने। वापस मोदी नगर की साइड हम चल रहे हैं अब। चलिए दोस्तों वापस हम चलते हैं मोदी नगर की साइड। अब फाइनल स्पीड देखते हैं कि अब कितनी आती है। इंजन भी हीटअप हो चुका है। ये देखिएगा गंग नहर का पूरा व्यू। एट्टी तो बहुत आराम से आ जाती है दोस्तों। ये देखिए साला ट्रक भी कहीं भी खड़े कर देते हैं जाके। ये यूपी है, यूपी के अंदर कुछ भी पॉसिबल है दोस्तों। दोस्तों मौसम सुहावना है, ठंड ज्यादा हो रही है और हम मोदी नगर की साइड निकल चुके हैं। मजा आ रहा है बाइक राइडिंग में सुबह सुबह का। दोस्तों आप मेरी वीडियोस को निरंतर वॉच कर रहे हैं और मैं आपसे बस यही पूछना चाहता हूं कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। अगर आपको कोई भी उसमें नेगेटिव पॉइंट नज़र आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि वीडियो और भी अच्छी बने आप सब लोगों के लिए। ये देखिएगा 80 की स्पीड कितना आराम से आ रही है। जरा ट्रैफिक ज्यादा है इसलिए मैं तेज नहीं चला रहा हूँ। सोचा था थोड़ा जल्दी आऊंगा लेकिन किन्हीं कारणों से मैं लेट हो गया। और देखिएगा ये V15 बाइक की पावर को आप यहाँ पर देखिए। आप महसूस कर पा रहे होंगे V15 की पावर को। दोस्तों बाइक में मैं दोबारा बता दूं कोई वाइब्रेशंस नहीं है, आराम से काम करती है। इंजन की परफॉर्मेंस अच्छी है और इतने कम प्राइस में शायद ही कोई आपको अच्छी बाइक मिलेगी। बैलेंसिंग जबरदस्त है, ट्यूबलेस टायर है, LED टेल लैंप है, सभी चीज आपको इस बाइक के अंदर मिलेगी। बहुत ज्यादा रश हो गया है यहाँ पर। ये मेरठ, मोदी नगर, गाजियाबाद, ये पूरे एरिया में रश सबसे ज्यादा रहता है। और इस टाइम आप मेरे कैमरे की क्वालिटी भी देख पा रहे होंगे, जबरदस्त तरीके से फुल हाई डेफिनेशन पिक्चर क्वालिटी है इसकी। बाइक राइडिंग का जबरदस्त मजा लेना हो तो दोस्तों दो टाइम ऐसे आते हैं जहां आप बाइक राइडिंग का मजा ले सकते हैं। पहला टाइम होता है सुबह का और दूसरा जो टाइम होता है वो है रात का, लेट नाइट बाइक राइडिंग में और अर्ली मॉर्निंग। बहुत ही मजा आता है बाइक राइडिंग करने में। दोस्तों आज मेरा प्लानिंग KTM Duke 390 से भी सफर करने का है। ओ माय गॉड, बस बच गया बाल बाल। ओ माय गॉड, व्हाट इज दिस? ओ माय गॉड, ये क्या हो रहा है?
बच गया बंदा, आज हो जाता है इसका काम। दोस्तों ये ऐसे लोग हैं जो गलत तरीके से चलाते हैं। और आप देखिएगा ट्रैक्टर पे गन्ना इतना सारा लगा हुआ था और ये बंदा बस बाल बाल बचा। आज एक्सीडेंट होने के पूरे इसके चांसेस थे। हम भी किस्मत वाले हैं कि इस तरीके का जो नज़ारा है वो हम देख पाते हैं इन एक्शन कैमरे की बदौलत। चलिए एक बार और हम स्पीड खींचते हैं। V15 बाइक का असली मजा लेते हैं। ये देखेगा 80 क्रॉस, ये देखेगा 90 की स्पीड आ चुकी है और बिना वाइब्रेशन के इंजन रन कर रहा है। कोई भी सामने आ जाएगा बिना देखे हुए, कोई डर नहीं, कुछ नहीं। सिर्फ हर किसी को जल्दी मची हुई है आज रोड क्रॉस करने की। आज क्या, हर रोज की बात है ये तो। तभी हमारे देश में सबसे ज्यादा जाम लगता है, जाम से जूझना पड़ता है, क्योंकि हर किसी को जल्दी मची हुई है भागने की। मोदी नगर में आ चुके हैं। हरिद्वार यहाँ से 164 किलोमीटर दूर है और आज मेरा इरादा मोदी नगर में स्टे करने का है। दोबारा हम बाइक को एक बार खींचते हैं जाने से पहले। 80 क्रॉस, दोस्तों जरूर कमेंट सेक्शन में जाकर बताएं कि आप सब लोगों को मेरी वीडियो में मजा आता है नहीं आता है। और जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं और अब तक मुझसे नहीं जुड़े हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझसे जुड़ सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं। आज उन सभी लोगों के मुंह पे ताला लग जाएगा जो हमेशा कहते हैं कि V15 बाइक अच्छी बाइक नहीं है, अच्छा एक्सेलरेशन नहीं है, टॉर्क नहीं है, पावर नहीं है, स्पीड नहीं आती है, वाइब्रेशन होता है। अरे यार, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अगर सही टाइम पर अपनी बाइक की सर्विसिंग करवाएंगे और जब भी आप नई बाइक खरीदते हैं तो 1000 किलोमीटर्स तक आप अप्रॉक्सीमेट 50 और 60 की स्पीड रखेंगे तो डेफिनेटली बाइक आपको अच्छा परफॉर्मेंस देगी। इंजन ऑयल का जरूर ध्यान रखिएगा जब भी कोई सर्विस करवाए, किसी की भी फर्स्ट सेकंड थर्ड सर्विस हो तो वो इंजन ऑयल को जरूर देखे, अपने सामने इंजन ऑयल को भरवाए वो। और जैसे कि मैंने बताया था कि बजाज 10000 इंजन ऑयल ही यूज किया जाता है इस बाइक के अंदर, DDSI। भाई क्या चला रहा है भाई, ये देखिए कार कैसे चला रहा है। मुझे निकलने का मौका नहीं दे रहा, लेकिन मैं भी एक ऐसा आदमी हूँ कहीं भी निकल जाता हूँ। यही बाइकर्स के गुण होते हैं सब में। हम वापस आ चुके हैं अपनी सिटी के अंदर। दोस्तों मेरा एक बहुत ही अच्छा दोस्त है दिल्ली बाइकर जुबेन। आप उसके चैनल को भी देखकर बाइकिंग के बारे में कुछ सीख सकते हैं। बहुत ही अच्छे आदमी हैं और बहुत ही अच्छे राइडर भी हैं। तो दोस्तों मैं इस वीडियो के माध्यम से ये भी कहना चाहूँगा कि आप उनके चैनल पर जाकर उनकी वीडियो का लाभ उठा सकते हैं और उनसे क्वेश्चनिंग भी कर सकते हैं रिगार्डिंग बाइक्स। मेरा एक दिन किसी दिन प्लान बनेगा उनसे मिलने का और ज़रूर डेफिनेटली मैं उनसे मिलने जाऊंगा। आज तो शायद मैं घर पर आराम करूंगा क्योंकि मैं बहुत दिनों से सफ़र पे हूं। ओके दोस्तों, अब मैं आपसे विदा चाहता हूं और जाने से पहले हमेशा जो बात मैं कहता आया हूं, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को मेरी आने वाली वीडियो के लिए।
और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके आप नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा। तो दोबारा मिलते हैं। ओके बाय, जय हिंद।